الثاني في بيان ما شرعت لأجله قالوا المقصود منها تمييز العبادات من العادات وتمييز بعض العبادات عن بعض كما في النهاية وفتح القدير كالإمساك عن المفطرات قد يكون حمية أو تداويا أو لعدم الحاجة إليه والجلوس في المسجد قد يكون للاستراحة وقد يكون قربة ودفع المال قد يكون هبة أو لغرز دنيوي وقد يكون قربة كزكاة أو صدقة والذبح قد يكون للأكل فيكون مباحا أو مندوبا أو للأضحية فيكون عبادة أو لقدوم أمير فيكون حراما أو كفرا على قول ثم التقرب إلى الله تعالى يكون بالفرض والنفل والواجب فشرعت لتمييز بعضها عن بعضها فيفرع على ذلك أن ما لا يكون إلا عبادة ولا يلتبس بغيره لا تشترط فيه كالإيمان بالله تعالى كما قدمناه والمعرفة والخوف والرجاء والنية وقراءة القرآن والأذكار لأنها متميزة لا تلتبس بغيرها وما عدا الإيمان لم أراه صريحا ولكنه مخرج على الإيمان المصرح به ثم رأيت ابن وهبان في شرح المنظومة قال إن ما لا يكون إلا عبادة لا يحتاج إلى النية وذكر أيضا أن النية لا تحتاج إلى نية ونقل العيني في شرح البخاري الإجماع على أن التلاوة والأذكار والأذان لا يحتاج إلى النية دوسری بحث اس بیان میں جس کی وجہ سے اس نیت کو مشروع کیا گیا ہے فقہا فرماتے ہیں کہ اس نیت سے مقصود عبادات کو عادات سے الگ کرنا ہے اور بعض عبادات کو بعض سے جدا کرنا ہے جیسا کہ النہایہ اور فتح القدیر میں ہے کل امساک یعنی المفطرات جیسے اپنے آپ کو روک لینا مفطرات سے یعنی جن چیزوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے قد یکون حمیتن کبھی تو پرہیز کے طور پر ہوتا ہے یا علاج کے طور پر یا اس کی ضرورت نہ ہونے کی وجہ سے اور مسجد میں بیٹھنا کبھی آرام کے لیے ہوتا ہے اور کبھی قربت کے طور پر ہوتا ہے عبادت کے طور پر ہوتا ہے اور مال کا دینا کبھی ہبہ ہوتا ہے اور یا دنیاوی غرض کی وجہ سے ہوتا ہے اور کبھی قربت اور عبادت ہوتا ہے جیسے زکاة یا صدقہ اور ذبح کبھی کھانے کے لیے ہوتا ہے تو وہ مباح ہے یا مستحب ہوتا ہے مندوب ہوتا ہے یا قربانی کی وجہ سے ہوتا ہے تو وہ عبادت ہے یا کسی حاکم کی آمد کی وجہ سے ہوتا ہے تو وہ حرام ہے یا ایک قول کے مطابق کفر ہے پھر اللہ تعالیٰ کا تقرب فرض نفل اور واجب کے ذریعے ہوتا ہے تو نیت کو مشروع کیا گیا ہے ان میں سے بعض کو بعض سے ممتاز کرنے کے لیے یعنی فرض اور نفل اور واجب میں سے بعض کو بعض سے ممتاز کرنے کے لیے علیحدہ کرنے کے لیے نیت کو مشروع کیا گیا ہے فَيُفَرَّوْا عَلَى ذَلِكَ أَنَّ مَا لَا يَكُونُ إِلَّا عِبَادَةً تو اسی پر یہ تفریع کی گئی ہے کہ جو عبادت ہی ہو اور وہ اپنے ساتھ دوسرے کا التباس نہ رکھے دوسرے کے ساتھ وہ ملتبس نہ ہو تو اس میں نیت شرط نہیں ہے جیسے اللہ تعالیٰ پر ایمان لانا جیسا کہ ہم نے پہلے بیان کر دیا ہے اور معرفت خداوندی اور خوف الہی اور اللہ کی رحمت سے فلاح کی امید اور نیت اور قراءت قرآن اور اذکار اس لیے کہ یہ تمام چیزیں اس طرح سے علیحدہ علیحدہ ہیں کہ اپنے علاوہ سے ملتبس نہیں ہے اور ایمان کے علاوہ کو میں نے صراحتاً نہیں دیکھا لیکن ان کی تخریج کی گئی ہے ایمان پر ہی جو مصرح ہے پھر میں نے ابن وہبان کو دیکھا کہ شرح منظومہ میں انہوں نے فرمایا ہے کہ جو عبادت ہی ہو وہ نیت کا محتاج نہیں اور انہوں نے یہ بھی ذکر کیا ہے کہ نیت نیت کی محتاج نہیں اور علامہ عینی نے شرح بخاری میں
इस बात पर इजमा नकल किया है कि तिलावत, अजकार और अजान ये नियत के मोहताज नहीं है। अस्सानी फी बयानी मा शुरियत लि अजलिही, मुसन्निफ ने जो इजमाली तौर पर 10 मबाहिश शुमार कराए थे उनमें से पहली मबहस हो चुकी है, अब ये दूसरी मबहस का बयान कर रहे हैं। तो दूसरी मबहस है कि नियत को जिस वजह से मशरू किया गया है, यानी नियत के मशरू होने की वजह और इल्लत क्या है। तो इसके बारे में फरमाते हैं कि फुकहा ने फरमाया है कि असल में नियत से मकसूद इबादात को आदाद से जुदा करना है, यानी एक आदमी एक काम इबादत के तौर पर भी कर सकता है और उसी काम को आदत के तौर पर भी कर सकता है। मसलन मस्जिद जा रहा है तो मस्जिद जाना कभी बगैर इबादत की नियत से भी होता है कि बस आराम करूंगा जा करके, या बगैर मकसद के बस ऐसे ही मस्जिद जा रहा है, इबादत की उसकी नियत नहीं है। और एक नियत यह है कि मैं इबादत करूंगा जा करके, तो अगर इबादत की नियत से मस्जिद जा रहा है तो इसका जाना कार्य सवाब होगा, इसे सवाब मिलेगा। और अगर ऐसे ही आदत के तौर पर के चलो ऐसे ही आराम कर लूंगा जा करके, तो ये जो है जाना कार्य सवाब नहीं होगा, इसे इस पर सवाब नहीं मिलेगा, चाहे जा करके फिर नमाज ही पढ़ ले, लेकिन चूंकि नियत शुरू में ये थी कि बस ऐसे ही जा करके आराम करूंगा तो ये जाना कार्य सवाब नहीं होगा, लेकिन अगर इबादत की नियत से घर से चला है तो फिर ये जाना भी सवाब हो जाएगा। ऐसे ही बाज इबादत को बाज से मुमताज करने के लिए जो है नियत को मशरू किया गया है। मसलन एक इबादत फर्ज होती है, एक नफल होती है, एक वाजिब होती है, तो फर्ज को नफल से मुमताज करने के लिए, नफल को वाजिब से और फर्ज से मुमताज करने के लिए तो नियत ही के जरिए पता चलेगा कि ये शख्स मुफ्तरीज है या मुतनफिल है, फर्ज पढ़ने वाला है या नफल पढ़ने वाला है, इसका अंदाजा नियत से ही पता मालूम होगा। तो बाज इबादत को बाज से मुमताज करने के लिए, ऐसे ही एक आदमी मुफ्तराते सलासा यानी जिन चीजों से रोजा टूट जाता है उनसे कभी रुकता है परहेज के तौर पर या इलाज के तौर पर या उसकी हाजत ही नहीं होती, और कभी रुकता है इबादत के तौर पर यानी रोजे की नियत से, यानी खाना पीना और जिमा से, इन तीनों चीजों से कभी तो इंसान इबादत की नियत से रुकता है कि मैं रोजा रखूंगा तो ये इबादत और रोजा कहलाएगा इन्हीं चीजों से रुकना, और कभी इन्हीं चीजों से रुकना जो है परहेज या इलाज, या इंसान को उसकी हाजत नहीं है खाने पीने की जिमा की तो कभी इन चीजों इसकी वजह से रुकता है। तो अगर परहेज या इलाज या उसकी हाजत ना होने की वजह से रुका है तो ये आदत या इलाज व मुआलजे की वजह से रुकना कहा जाएगा, इसे रोजा नहीं कहेंगे। लेकिन अगर रोजे की नियत से इन चीजों से रुका है, वक्त के अंदर जो है उसने रोजे की नियत कर ली है और फिर इन तीनों चीजों से वो रुक जाता है तो इस नियत से रुकना ये इबादत कहलाएगा, रोजा कहलाएगा। तो इबादत को आदत से मुमताज करने के लिए नियत को मशरू किया गया है, बाज इबादत को बाज इबादत से मुमताज करने के लिए और इबादत को आदत से मुमताज करने के लिए। तो ये सारी जुजियात इसी पर मुतफर्रे हैं। वल जुलूसु फिल मस्जिदी कद यकूनु लिल इस्तिराहती, और कभी मस्जिद में बैठना आराम के लिए होता है तो ये बैठना कोई कार्य सवाब नहीं है। वकद यकूनु कुर्बतन, और कभी कुर्बत के तौर पर होता है, मसलन एतकाफ की नियत कर ली, मोतकिफ है तो उसका सोना, उसका खाना पीना और वहां पर आराम करना सब इबादत शुमार होगा, और अगर ऐसे ही जाकर के मस्जिद में आराम की नियत से बैठा है तो ये कोई सवाब नहीं। वदफुल माली कद यकूनु हिबतन अव लिगर्ज़िन दुनियावियतिन, और माल का देना कभी हिबा होता है और कभी कुर्बत होता है। हिबा में भी अगरचे उखरवी गर्ज वाबस्ता हो सकती है, मसलन किसी बुजुर्ग और अल्लाह वाले को जो है हिबा कर रहा है ताकि मेरी नजात का जरिया हो और मुझे सवाब मिले, और कभी दुनियावी गर्ज वाबस्ता होती है कि मैं हिबा इसलिए कर रहा हूं ताकि मेरे रवाबित अच्छे हो जाए, मेरा ताल्लुक उससे अच्छा हो जाए। तो हिबा में भी दुनियावी गर्ज वाबस्ता हो सकती है और उखरवी सवाब भी उससे मुतालिक हो सकता है, मसलन किसी बुजुर्ग और अल्लाह वाले को इसीलिए दे रहा है ताकि मुझे जो है सवाब मिले। और कभी जो है माल का देना खालिस उखरवी सवाब से मुतालिक होता है, उसका ताल्लुक उखरवी हुक्म से होता है, मसलन जकात है या सदका है,
फिर जकात और सदके में जकात चूंकि फर्ज है वाजिब है और सदका चूंकि नफली भी होता है, तो इस सूरत में जो है नियत ही से पता चलेगा कि किस चीज की इसने नियत की है, फर्ज की नियत की है, जकात की नियत की है या नफली सदके की नियत की है, तो नियत के जरिए पता चलेगा। वज़बहु कद यकूनु लिल अकली, और ज़िबा करना कभी खाने के लिए होता है, तो अपने खाने के लिए अगर जानवर को ज़िबा किया है तो ये मुबाह है, जायज है। औ मंदूबन, या फुकारा और मसाकीन के लिए जो है ज़िबा किया है तो ये मंदूब और मुस्तहब है। औ लिल उज़हियति, या कुर्बानी के लिए, ईद उल अज़हा के मौके पर जानवर ज़िबा कर रहा है तो ये इबादत होगा और वाजिब कुर्बानी कहलाएगी। या हज तमत्तु में जो है कुर्बानी कर रहा है। औ लिकुदूम अमीरिन, या अमीर और हाकिम की आमद की वजह से जो है जानवर ज़िबा कर रहा है। फयकूनु हरामन, तो ये हराम हो जाएगा। औ कुफरन अला कौलिन, या एक कौल के मुताबिक कुफर हो जाएगा। औ लिकुदूम अमीरिन फयकूनु हरामन, किसी ने अमीर और हाकिम की आमद की वजह से जो है जानवर ज़िबा किया, तो इसमें दो सूरतें हैं, या तो उसी के नाम से ज़िबा किया है या फिर अल्लाह के नाम से ज़िबा किया है। तो अगर अल्लाह के नाम से ज़िबा किया है लेकिन ज़िबा किया है उसकी आमद की वजह से, नाम तो अल्लाह का ही लिया जानवर पर लेकिन ज़िबा किया है उसकी वजह से, उसकी आमद की वजह से, अगर वो ना आता तो ज़िबा ना करता, तो ये सूरत जो है जायज है, मुबाह है। लेकिन अगर उसी के नाम से ज़िबा किया है, अल्लाह के नाम से ज़िबा ही नहीं किया, तो इसमें भी दो सूरतें होंगी, या तो ये अमरे इत्तिफाकी है, यानी बस ऐसे ही इत्तिफाकन उसने उसका नाम ले लिया, दिल में जो है अल्लाह की अजमत और दिल जो है ईमान पर मुतमईन है, तो ये सूरत हराम है और गुनाह कबीरा है, यानी इसने जानवर ज़िबा करते हुए ही हाकिम का, अमीर का जो है नाम ले लिया, तो फिर उस सूरत में ये हराम है और गुनाह कबीरा है अगर ये अमरे इत्तिफाकी है। और अगर इसने हाकिम या अमीर की आमद पर जो है जानवर ज़िबा किया और उसी के नाम से ज़िबा किया और इसके दिल में हाकिम की अजमत अल्लाह से ज्यादा है, तो फिर ये सरीह कुफ्र हो जाएगा। लिहाजा जिन लोगों ने हाकिम या अमीर की आमद की वजह से इसको हराम कहा है, तो वो इस वजह से कहा है कि उसने उसी के नाम पर ज़िबा किया हो लेकिन ये अमरे इत्तिफाकी हो, यानी दिल में अल्लाह की अजमत मौजूद है और दिल ईमान पर मुतमईन है, तो ये अमरे इत्तिफाकी है, उसका नाम ले लिया है उसने, तो ये हराम और गुनाह कबीरा है। लेकिन अगर उसके दिल में हाकिम की अजमत ज्यादा है और उसी के नाम पर इसने ज़िबा किया है, तो फिर इस सूरत में ये सरीह कुफ्र हो जाएगा, ऐसे शख्स की तकफीर की जाएगी। लिहाजा जिन लोगों ने उसको कुफ्र कहा है तो वो इसी वजह से कहा है कि उसने नाम भी उसी का लिया हो ज़िबा करते वक्त और उसके दिल में अजमत भी उसी की हो, तो फिर उस सूरत में ये कुफ्र हो जाएगा और इस शख्स की तकफीर की जाएगी। लेकिन अगर अम्र इत्तिफाकी है तो फिर हराम और गुनाह कबीरा है। सुम्मत तकर्रुबु इलल्लाहि तआला यकूनु बिल फर्ज वन नफली वल वाजिबी, अभी जो पीछे बयान किया था वह तमीज़ बाज़ इबादात अन बाज़िन, के बाज़ इबादात को बाज़ से मुमताज करने के लिए, उसी के बारे में बता रहे हैं कि फिर अल्लाह ताला का तकर्रुब फर्ज नफिल और वाजिब के जरिए होता है, लिहाजा नियत को मशरू किया गया है इनमें से बाज़ को बाज़ से मुमताज करने के लिए, यानी मत पता तो चले कि ये फर्ज नमाज पढ़ रहा है, नफिल पढ़ रहा है, वाजिब पढ़ रहा है, इसलिए कि वही दो रकातें फर्ज के तौर पर भी हो सकती हैं, वही दो रकातें नफल के तौर पर भी हो, और इसी तरह जो है वाजिब और फर्ज के तौर पर भी जो है नमाजें हो सकती हैं, तो नियत को जो है मशरू किया गया है इसी वजह से कि बाज इबादत बाद से मुमताज हो जाए। फयुफर रऊ अला ज़ालिका, अब गोया ये एक ज़ाब्ता बन गया, ज़ाब्ता ये है कि बाज इबादत को बाद से मुमताज करने के लिए नियत की जरूरत होती है, लेकिन जिन इबादत के बारे में पता हो कि वो इबादत ही है और उसमें दूसरी इबादत का इल्तिबास नहीं है, उसमें दूसरी इबादत का इल्तिबास नहीं है, जैसे अल्लाह ताला पर ईमान लाना, अल्लाह ताला पर ईमान लाना, इसमें दूसरी इबादत का इल्तिबास नहीं है, लिहाजा इसमें नियत शर्त नहीं है। जैसे मुकराह का इस्लाम
अगरचे उसमें उसकी नीयत ना हो लेकिन फिर भी जो है कबूल कर लिया जाता है। तो इससे पता चला कि ईमान लाना ये इबादत ही है, इसमें नीयत शर्त नहीं है। ऐसे ही मारिफत खुदावंदी और खौफ खुदावंदी और अल्लाह की रहमत से फलाह की उम्मीद और इसी तरह नीयत बजाते खुद नीयत या किरात कुरान और अजगार, चूंकि ये तमाम की तमाम इबादतें ही हैं और इस तरह की इबादतें हैं, यानी इस तरह अलाहिदा अलाहिदा इबादतें हैं कि अपने साथ दूसरे का इल्तिबास इनमें नहीं है, अपने साथ दूसरी इबादतों का इल्तिबास इनमें नहीं है। हालांकि नीयत जो मशरू हुई है वो बाज़ इबादत को बाज़ से मुमताज करने के लिए है, तो यहाँ पर चूंकि हाजत ही नहीं है कि बाज़ इबादत को बाज़ से जो है जुदा किया जाए इसलिए नीयत की जरूरत हो, या बाज़ इबादत को आदत से मुमताज किया जाए तो यहाँ ना इबादत को आदत से मुमताज करने की जरूरत है और ना ही बाज़ इबादत को बाज़ से अलहदा करने की जरूरत है। इस वजह से कि ये इबादत ही है और अपने साथ दूसरी इबादतों का इनमें इल्तिबास भी नहीं है, लिहाजा इनमें नीयत शर्त नहीं है। आगे मुसन्निफ फरमा रहे हैं वमा अदल ईमान लम अरहु सरीहन, कि मैंने ईमान के अलावा को सराहतन नहीं देखा। यानी ईमान के बारे में तो पता है कि अल्लाह ताला पर ईमान लाना ये खालिस इबादत ही है और इसमें दूसरी इबादत का इल्तिबास नहीं है, लिहाजा इसमें नीयत शर्त नहीं है। लेकिन जो दूसरी चीजें यहाँ पर मुसन्निफ ने बयान फरमाई है, मारिफत खौफ रजा नीयत और किरात कुरान अजकार वगैरह, तो कह रहे हैं कि इनको मैंने सराहतन नहीं देखा लेकिन मैंने ईमान पर ही इनकी तखरीज की है। मैंने देखा कि ईमान की तरह ये जुजियात भी हैं और ये इबादतें भी हैं, तो लिहाजा मैंने ईमान पर ही इन चीजों की तखरीज की है, जो इसी से मुसर्रा है, यानी ईमान से ही पता चलता है कि ये चीजें भी, यानी मारफत खुदाबंदी, खौफ खुदा, रजाए इलाही, रजा यानी अल्लाह की ज़ात से उम्मीद, नीयत और किरात कुरान अजकार, ये चीजें ऐसी ही है कि खालिस इबादत ही है, इनमें दूसरी चीजों का इल्तिबास नहीं है, तो ईमान से ही मैंने इसकी तखरीज की है। आगे बताया कि अगरचे कुछ चीजें जो है इब्ने वहबान ने और इसी तरह अल्लामा आइनी रहिमहुल्लाह ने भी जो है कुछ चीजें बयान फरमाई है। मसलन इब्ने वहबान के हवाले से बयान फरमाया, वो फरमाते हैं शरह मंजूमा में कि जो चीज इबादत ही हो तो उसमें नीयत की हाजत नहीं, और ये भी जिक्र फरमाया कि नीयत नीयत की मोहताज नहीं होती है। और अल्लामा आइनी रहिमहुल्लाह ने शरह बुखारी में इस बात पर इजमा नकल किया है कि तिलावत अजकार और अजान ये इनमें जो है नीयत की हाजत नहीं है। तो कुछ चीजें अल्लामा आइनी और इब्ने वहबान ने भी नकल की हैं, बयान फरमाई हैं, लेकिन मैंने भी जो है ईमान पर इन चीजों की तखरीज की है, जैसे मारफत खौफ रजा नीयत किरात कुरान और अजकार, मैंने भी जो है इन्हीं पर तखरीज की है। नीयत जो है नीयत उसमें नीयत की हाजत नहीं होती, इसलिए कि नीयत इबादत ही है। हालांकि अगर नीयत बुरे काम की जाए तो वो तो इबादत नहीं है, नीयत अगर बुरे काम की जाए तो वो तो इबादत नहीं है। तो इसका जवाब ये है कि बुरे काम की नीयत लुगतन तो नीयत कहलाती है लेकिन शरअन वो नीयत नहीं है। शरअन वही नीयत कहलाती है जिसमें अल्लाह ताला के तकर्रुब का कसद हो, अल्लाह ताला के तकर्रुब का कसद हो, अल्लाह ताला के तकर्रुब का हुसूर, अल्लाह की रजा पेश नजर हो, तो लुगतन वही नीयत कहलाती है, ये शरान वही नीयत कहलाती है। लुगतन अगरचे बुरे काम की नीयत को भी नीयत कह दिया जाता है। तो इसका जवाब ये है, देखिए एक मरतबा और तर्जमा। الثاني في بيان ما شرعت لأجله قال والمقصود منها تمييز العبادات من العادات وتمييز بعض العبادات عن بعض كما في النهاية وفتح القدير كالإمساك عن المفطرات قد يكون حمية أو تداويا أو لعدم الحاجة إليه। دوسری بحث اس بیان میں جس کی وجہ سے نیت کو مشروع کیا گیا ہے، فقہا فرماتے ہیں کہ نیت سے مقصود عبادات کو عادات سے الگ کرنا ہے اور بعض عبادات کو بعض سے جدا کرنا ہے، جیسے کہ نہایہ اور فتح القدیر میں ہے، جیسے اپنے آپ کو مفطرات ثلاثہ یعنی جن چیزوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے ان چیزوں سے اپنے آپ کو روکنا، کبھی پرہیز کے طور پر ہوتا ہے یا علاج کے طور پر ہوتا ہے یا اس کی حاجت نہ ہونے کی وجہ سے ہے۔ یہاں پر حمیتن اور تداوین مصنف نے فرمایا ہے، تو تداوین کا عطف حمیتن پر کیا ہے مصنف نے لفظ حرف او کے ذریعے، حرف او کے ذریعے، حالانکہ دونوں چیزیں ایک ہی ہیں، پرہیز بھی علاج ہی ہوتا ہے، پرہیز بھی علاج ہی ہوتا ہے،
लिहाजा हरफे औ के जरिए जो अत्फ किया है ये दुरुस्त नहीं, इसलिए कि मातूफ और मातूफ अलैह में मुगायरत जरूरी है। तो यहाँ पर हरफ औ के जरिए जो अत्फ किया है, इसलिए कि परहेज भी इलाज ही होता है, तो हरफ औ के जरिए जो अत्फ किया है, जो हालांकि मुगायरत जरूरी होती है मातूफ मातूफ अलैह में, तो ये दुरुस्त नहीं है। तो इसका जवाब ये है कि ये बात तो आपकी दुरुस्त है कि हिमियतन यानी परहेज ये इलाज ही होता है, लेकिन इलाज परहेज ही हो ये तो दुरुस्त नहीं है। इलाज परहेज ही हो ये दुरुस्त नहीं, इसलिए कि इलाज जो है दूसरी चीजों के जरिए भी किया जाता है। लिहाजा मिन वजहिन मुगायरत है, मिन वजहिन मुगायरत है, और अत्फ के लिए मिन वजहिन मुगायरत काफी है, अत्फ के लिए मिन वजहिन मुगायरत काफी है। लिहाजा तदावियन का अत्फ जो हिमियतन पर किया है ये दुरुस्त है, इसलिए कि इन्हें मिन वजहिन एक नहीं कह सकते बल्कि मिन वजहिन मुगायरत है। तो मुफ्तिरात से रुकना कभी परहेज के तौर पर होता है या इलाज व मुआलजे के तौर पर होता है या उसकी हाजत यानी ख्वाहिश ही नहीं है खाने पीने की जिमा की तो इस वजह से होता है तो ये इबादत नहीं, लेकिन अगर रोजे की नीयत कर ली तो फिर रोजे की नीयत से ये इबादत हो जाएगी। वल जुलूस फिल मस्जिद कद यकुन लिल इस्तिराहति व कद यकुन कुर्बतन, और मस्जिद में बैठना कभी आराम के लिए होता है और कभी कुर्बत के लिए होता है। और वदफुल माल कद यकुन हिबतन औ लिगर्ज़िन दुनियावियतिन व कद यकुन कुर्बतन का ज़कातिन औ सदक़तिन, और माल का देना कभी हिबा के तौर पर होता है या दुनियावी गर्ज़ के लिए होता है और कभी कुर्बत के तौर पर होता है जैसे ज़कात या सदका। والذبح قد يكون للأكل فيكون مباحا أو مندوبا أو للأضحية فيكون عبادة أو لقدوم أمير فيكون حراما أو كفرا على قول, اور ذبح کبھی کھانے کے لیے ہوتا ہے تو وہ مباح ہے یا مندوب ہے یعنی فقراء کے لیے اگر ذبح کیا ہو, یا قربانی کی وجہ سے ہوتا ہے تو وہ عبادت ہے جیسے عید الاضحیٰ کے موقع پر قربانی کی جاتی ہے, یا امیر کی آمد کی وجہ سے ہوتا ہے تو وہ حرام ہے या एक कौल के मुताबिक कुफ्र है। तो हराम किस वजह से है, अगर अमरे इत्तिफाकी के तौर पर उसने जिबाह पर उसका नाम ले लिया, और कुफ्र किस वजह से है कि दिल में आने वाले की अजमत ही ज्यादा है और उसी के नाम पर जो है उसने जिबाह किया है, अल्लाह के नाम की अजमत उसमें नहीं है तो ये कुफ्र हो जाएगा। और अगर अल्लाह के नाम से ही जिबाह किया है लेकिन अमीर या हाकिम की वजह से जिबाह किया है, उसके इज्जत और एहतराम की वजह से ज़िबा किया है लेकिन अल्लाह का नाम लेकर के ज़िबा किया है तो फिर ये मुबाह है। ثم التقرب الى الله تعالى يكون بالفرض والنفل والواجب فشرعت لتمييز بعضها عن بعضها, फिर अल्लाह ताला का तकर्रुब फर्ज नफल और वाजिब के जरिए होता है, चुनाचे नियत को मशरू किया गया है इनमें से बाज को बाज से मुमताज करने के लिए, यानी बाज इबादत को बाज से जुदा करने के लिए। فيفرعوا على ذلك ان ما لا يكون الا عباده, चुनाचे इसी पर मुतफर्रे है कि वो जो इबादत ही हो, वला इल्तबिसु बिगैरिही, और उसमें दूसरे का इल्तिबास ना हो, ला तुश्तरतु फीही कलीमान बिल्लाहि ताला, तो उसमें नियत शर्त नहीं है जैसे कि अल्लाह ताला पर ईमान लाना, जैसा कि हमने पहले बयान कर दिया था, ईमान के बारे में पहले भी आ चुका था। वल मारिफति वल खौफ वल रजाई वल नियत वल क़िराअतिल कुरान वल अज़कार लिअन्नहा मुतमय्यज़तुन ला तल्तबिसु बिगैरिहा, ये चीजें भी यानी मार्फत खौफ रजा नियत किरात कुरान अजकार, ये इस तरह से अलाहिदा अलाहिदा इबादतें हैं कि इनमें दूसरे का इल्तिबास नहीं है। वमा अदल ईमानी लमराहु सरीहन, और मैंने ईमान के अलावा को सराहतन नहीं देखा। वलाकिन्नहु मुखर्रजुन अलल ईमानिल मुसर्रही बिही, लेकिन उनकी इस ईमान पर ही तखरीज की गई है जो मुसर्रा है। सुम्मा रअईतु इब्न वहबाना फी शरहिल मंजूमती काल इन्ना मा ला यकूनु इल्ला इबादतन ला यहताजु इला नियति व ज़करा अयज़न अन्न नियत ला तहताजु इला नियतिन, फिर मैंने इब्न वहबान को देखा शरह मंजूमा में फरमाया कि जो इबादत ही हो उसमें नियत की हाजत नहीं, नियत की जरूरत नहीं, और उन्होंने ये भी जिक्र किया कि नियत के लिए नियत की हाजत नहीं, नियत का मोहताज नहीं। ونقل العيني في شرح البخاري الاجماع على ان التلاوه والاذكار والاذان لا يحتاج الى النيه, اور عینی نے شرح بخاری میں اس بات پر اجماع نقل کیا ہے کہ تلاوت اذکار اور اذان یہ نیت کے محتاج نہیں ہے۔